कई लोग सोते टाइम कुंभकर्ण की तरह खर्राटे क्यों लेते हैं, आइए जानते हैं। देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारे नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और फिर विंड पाइप से होते हुए फेफड़ों में जाती है। अब होता यह है कि जब हम जग रहे होते हैं तो हमारे बॉडी का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है और जैसे ही हमारी आंख लगती है, यानी कि जब हम सोते हैं, तो हमारे शरीर के सारे मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। तो जाहिर सी बात है, गले की मसल भी रिलैक्स होगी, जिसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वो जगह सिकुड़ जाती है और जब हवा अंदर जाती है तो जगह कम होने की वजह से वहाँ पे प्रेशर क्रिएट होने लगता है और प्रेशर की वजह से ये रिलैक्स मसल वाइब्रेट होने लगते हैं और बस शुरू हो जाता है कुंभकर्ण के खर्राटे।